हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल मेडिटॉक में। फ्रेंड्स, आज हमारे पास है बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा ड्रॉप। जैसे कि सर्दियां शुरू हो चुकी हैं दोस्तों, तो बच्चों को सर्दी खांसी, बलगम वाली खांसी या निमोनिया की शिकायत ये सब होता रहता है दोस्तों। उसके लिए आस्था काइंड एलएस ड्रॉप बहुत ही अच्छा ड्रॉप है दोस्तों। आज मैं आपको इस ड्रॉप के बारे में सारी जानकारी दूंगा, बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग मेडिटॉक चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक मेडिटॉक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो नीचे दिए गए लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको हमारे नए वीडियोस काफ़ी आसानी से मिल सके। दूसरी ज़रूरी बात दोस्तों, अगर आप मेडिसिन की पूरी जानकारी चाहते हैं तो आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा, जिससे आपको मेडिसिन की पूरी जानकारी अच्छे से हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, मैं डॉक्टर राहुल यादव आज आपके बच्चों के लिए लेकर आया हूँ ये ड्रॉप, जिसका नाम है आस्था काइंड एलएस ड्रॉप, जो कि मैनकाइंड कंपनी का बहुत ही अच्छा ड्रॉप है बच्चों के लिए। दोस्तों, जैसे कि आप जानते ही हैं, सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं। उस कंडीशन में ये ड्रॉप सर्दियों में जो है बच्चों को सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, निमोनिया की शिकायत होती रहती है। उसके लिए ये ड्रॉप बहुत ही अच्छा काम करता है दोस्तों। आस्था काइंड एलएस ड्रॉप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। काफ़ी नामी कंपनी का ड्रॉप है दोस्तों, इसलिए आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों, इसकी एमआरपी है 53 रुपये, मात्र 53 रुपये में आपको ये ड्रॉप मिल जाएगा। 15 ml का ड्रॉप होता है दोस्तों। देखिए, इसमें आपको ये वाइल मिलेगा 15 ml का, साथ में एक ड्रॉपर भी मिलेगा। देखिए, इस तरह का ये ड्रॉपर है एंड ये एक 15 ml की वाइल है। दोस्तों, मैं आपको अब इस ड्रॉप के कंटेंट्स के बारे में बता देता हूँ, इसके कंपोजिशन के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों, इसमें क्या क्या कंटेंट्स हैं। एम्बर्क्सोल 7.5 mg, सेकेंड गुएफेंसिन 12.5 mg, थर्ड लीवोसैल्बुटामॉल 0.25 mg। ये इसके कंपोजिशन हो गए दोस्तों, बहुत ही अच्छे कंटेंट्स हैं। देखिए, अब मैं आपको इसके यूज़ बता देता हूँ। बच्चों की किन प्रॉब्लम्स में आप इस ड्रॉप का यूज़ कर सकते हैं, और मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके बच्चों को कफ विद म्यूकस है, यानी कि खांसी है, बच्चे को बलगम साथ में आ रही है, उस कंडीशन में आप ये ड्रॉप यूज़ कर सकते हैं। बच्चे को सर्दी है, बच्चे को निमोनिया हो गया है या निमोनिया की शिकायत है, तो भी आप इस ड्रॉप का यूज़ कर सकते हैं। जैसे निमोनिया में जैसे चेस्ट कंजेशन हो जाता है, यानी कि सीने में बलगम जम जाती है, बच्चे की सांस खरखर करती है, उस कंडीशन में आप इस ड्रॉप का यूज़ कर सकते हैं। साथ में आपको एक एंटीबायोटिक ड्रॉप भी लेना पड़ेगा, जैसे कि मॉक्सिकाइंड, आप मॉक्सिकाइंड सीवी ड्रॉप ले सकते हैं बच्चों के लिए, या फिर मोनोसेप सीवी ड्रॉप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। ये दोनों एंटीबायोटिक हैं, मॉक्सिकाइंड सीवी एंटीबायोटिक या फिर मोनोसेप सीवी। ये दोनों अगर आप साथ में लेते हैं, आस्था काइंड एलएस या मॉक्सिकाइंड सीवी, तो बच्चे को निमोनिया की शिकायत बिल्कुल ख़त्म हो जाती है एंड खांसी वगैरह बिल्कुल नहीं रहती है दोस्तों। ये ड्रॉप बच्चे की रनिंग नोज़, एलर्जी, इन सब में भी बहुत ही अच्छा काम करता है दोस्तों। ये ड्रॉप क्या करता है, जो म्यूकस जम जाता है नाक में या सीने में, उसको पतला करके नाक के ज़रिए या खांसी में के रास्ते उसको बाहर निकाल देता है, जिससे बच्चों को आराम मिल जाता है। ये ड्रॉप लेने पर दोस्तों 2 से 3 दिन में ही, अगर आप एंटीबायोटिक, मॉक्सिकाइंड सीवी या और साथ में आस्था काइंड एलएस ड्रॉप ले रहे हैं, तो बच्चों को विदिन 2 to 3 डेज़ आराम मिल जाता है दोस्तों।
खांसी से, चेस्ट कंडीशन से आराम मिल जाता है। अब मैं आपको इसके डोसेज बताता हूँ कैसे आपको ये बच्चे को देना है। अगर आपका बच्चा 1 साल का है या उसके अंदर है तो आपको 10 ड्रॉप यानी कि 1 ml देना है आपको दिन में 2 बार। अगर आपका बच्चा 1 से 3 साल का है तो आपको उसमें 2 ml दिन में 2 बार देना है। वहीं अगर आपका बच्चा 3 से 6 साल का है तो आपको 3 ml दिन में 2 बार देना है। अब मैं आपको ऐसे कॉन्ट्राइंडिकेशन बता देता हूँ किन कंडीशन में आपको ये ड्रॉप बच्चों को नहीं देना है। अगर आपका बच्चा या बच्चे को इसके कंटेंट्स जो कि लेवोस सल्बुटामॉल है, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड है, गुआनिफेंसिन है, इन कंटेंट से अगर कोई एलर्जी है तो आपको ये ड्रॉप बच्चे को नहीं देना है। और तो फ़ायदे के साथ में इस ड्रॉप के कुछ रेयरली साइड इफ़ेक्ट भी देखे जाते हैं जो कि नॉर्मल से साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे कि नौजिया है, बच्चों को उल्टी जैसा हो सकता है, डायरिया हो सकता है बच्चे को, बच्चे का स्टमक अपसेट हो सकता है, पेट खराब हो सकता है बच्चे का, डिजीनेस यानी कि बेहोशी जैसी आ सकती है बच्चे को, नींद जैसी आ सकती है, बच्चे को एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकता है, बच्चे के सर में दर्द भी हो सकता है, रैशेस भी हो सकते हैं रिएक्शन की वजह से, ट्रेमर्स भी हो सकते हैं, मसल क्रैम्प यानी कि बॉडी पेन भी हो सकता है बच्चे को, बच्चे की दिल की धड़कन भी बढ़ सकती है यानी कि ब्रेडिकार्डिया भी हो सकता है, इंक्रीज हार्ट रेट हो सकता है दोस्तों। ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हो गए दोस्तों, जो कि रेयरली ही देखने को मिलते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर आपको ऐसे कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले बच्चे को देने के बाद तो आप देर ना करें, अपने पास के अच्छे डॉक्टर को तुरंत जाके बच्चे को दिखाएं, जिससे वो समय रहते बच्चे का इलाज कर सकें। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको इस ड्रॉप के बारे में सारी जानकारी दे दी है। क्या इसके यूजेस हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, क्या इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस हैं। फिर भी मैं आपको यही कहूँगा, अपने बच्चों को कोई मेडिसिन देने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, जिससे हमारा ये वीडियो, हमारी ये जानकारी और लोगों तक भी काफ़ी आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।